हेलो गाइस, आपको कभी ना कभी ऐसी दिक्कत ज़रूर आई होंगी कि आपके मोबाइल स्क्रीन पे अचानक से स्पीकर का लोगो एंड बीप की साउंड सुनाई देती है। वो प्रॉब्लम एवरी 3 मिनट को होती है, तो इससे बहुत दिक्कत आती है। अचानक से हमारी स्क्रीन बंद पड़ती है। ये किस वजह से होता है मैं आपको बताता हूँ। पहले तो ये सिर्फ वीआई सिम यूज़र वाले को होता है, क्योंकि जब हम कोई न्यू वीआई का सिम लेते हैं तो ये प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। तो इसी का सोल्यूशन मैं आज आपके सामने लेके आया हूँ। आपकी ये प्रॉब्लम मैं 100% सॉल्व करूँगा। पहले तो आपको अपना मोबाइल रिस्टार्ट कर दो, इससे भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। नहीं हुआ तो मेरे सेकंड स्टेप फॉलो करो, इससे ज़रूर आपके प्रॉब्लम सॉल्व होंगी। आपको पहले सेटिंग में जाना है, उसके बाद या सर्च आइकन पे टूल सिलेक्ट करना है, सर्च करना है। उसके बाद ऐसा कुछ आएगा सिम टूल किट। उसके बाद थोड़ा सा नीचे जाकर आपको ऐसा नंबर दिखेगा। अगर 2 सिम है तो फर्स्ट यहाँ पे नंबर दिखेगा, फिर नीचे स्क्रॉल करके आपको देखना है। तो आपको मेरा यहाँ पर सिम नंबर 2 में वीआई का सिम है, तो आप यह देख सकते हो सिम टूल किट लिखा हुआ है, उस पर क्लिक कर दो। सिम टूल किट पर आने के बाद आपको पहले एक्टिव ऑर्डर पे क्लिक करना है। उसके बाद ऐसा कुछ आएगा, ओके दबाकर बाद में डीएक्टिव कर देना उसको। डीएक्टिव करने के बाद आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व होंगी और आपकी दिक्कत कभी नहीं आएंगी। अगर वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।